सोलापुर से हैदराबाद, हैदराबाद से विजयवाड़ा, विजयवाड़ा से फिर अपना सीधा रूट पकड़ो कोलकाता चेन्नई रोड। मज़ा ही आ जाता है। देखो गोंदवले महाराज, देखो इधर सब दुकान लगा हुआ है। देखो ये देखो इधर सब दुकान है। इधर शनिवार रविवार को बहुत भीड़ लगता है दोस्तों। फिर भी देखो सब बाहर है। मुंबई वाले का गाड़ी है, एमएच मुंबई, पुणे, कोल्हापुर। ये देखो गाड़ी बहुत आते हैं यहाँ पे गाँव में। ये गाँव वाले का इसमें ही चलता है। ये मंदिर का वजह से सब इन लोगों का इधर धंधा पानी अच्छा चलता है। ये देखो गोंदवले महाराज की जय। चंदू काका सराफ, ये मैं चंदू काका का दुकान में मैंने काम किया था 2 साल पहले दोस्तों। जय भीम वाले महामानव, सच में महामानव है आदमी, सैल्यूट है। ये देखो बैंक ऑफ इंडिया, अम्बेडकर, बाबा साहेब अम्बेडकर। सही है गाँव। मोहम्मद चैतन्य हेल्थ क्लब। अभी 1:30 बज चुका है दोस्तों। मैंने अभी गांधी का जूस पी लिया वहाँ पे। अभी तो रुकने का नहीं, अभी सीधा जाए तो पंढरपुर रुकना है। पंढरपुर जाने के बाद वहाँ पे अगर भूख लगा तो खाना खाऊंगा, नहीं तो फिर आगे जिधर भूख लगेगा उधर खाना खाऊंगा। मुझे कोई घर गड़बड़ी नहीं है दोस्तों। मुझे रात को ही पहुँचना है क्योंकि आज तो मेरा काम होने वाला नहीं। मैं जाके होटल पे रुकने वाला, और थोड़ा आज एक्स्ट्रा खर्चा हो जाएगा क्योंकि 500-600 किलोमीटर चलाने का बाद फिर वापस घर आना इतना तो जमता नहीं, क्योंकि हम तो टार्जन का वाला तो है नहीं। हम रत्ना माजी है, हमको इतना ही आता है। 500, 600, 800 किलोमीटर तक मेरा कैपेसिटी है, उससे आगे हम नहीं कर सकते क्योंकि इतना पैसा में इतना ही मिलेगा भाई लोग। ये देखो बाबा लोग ट्रिपल सीट, चौथा सीट। हाँ चलो टेका। और लड़का देख रहा था मुझे, उसको उंगली दिखा दिया। जेवण तयार आहे, चलो 200 रुपये दे दो। दोस्तों मैं अभी गोंदवले गाँव से निकल के मसौर की तरफ जा रहा हूँ। वाले का विद्या में जैसा काम कर रहे हैं। ये रास्ता अभी जो हमारा घर सतारा से सोलापुर का रास्ता अभी 4-5 साल हो गया ऐसे ही काम चालू है। बीच बीच में अच्छा हो गया, और 70% काम हो गया और 10% ऐसे ही बीच बीच में ख़राब है दोस्तों। और एक बात बोल दूँ, मैं ये रूट पे मेरा सतारा से कोलकाता मैंने 2012 से 2022 आज तक प्रेजेंट तक मैंने 12 नहीं 13 बार मैं जा चुका हूँ। अभी मेरा डिस्कवर 150 रह गया। ये गाड़ी तब नहीं था मेरा पास उस टाइम सीवियर और डिस्कवर था, और उससे पहले डिस्कवर पल्सर 135, उसमें भी बहुत घुमा मैंने। सबसे ज़्यादा घुमा मैंने 135 है और 150 डिस्कवर 150 है। उसमें मैंने 1,30,000 किलोमीटर, क्योंकि वो काम के लिए मैंने रोज़ का 150-100 ऐसा घूमता था।
요즘 애들이 병신놀이 하는 거 No one give a fuck take care of a house 이러다 마다 나이 먹었어 후회하지 않아 나요 Let's be straight enemies Match 못해 니 cardio Terminate 좁아 아마 좋은 새끼들 니네 주제를 알아매요 Making really on Getting icy zone Flexing I've been sorbing Make it trendy We look sexy Here we go Making really on Getting icy zone Flexing I've been sorbing Make it trendy We look sexy 필요해도 많은 시간 살 돈이 섣불리 시작해서 이제 밥벌이 랩스타일 비슷해 내 스타일 비슷해 고마워 니 관심은 바순이 거춘에 없는 매일에는 정중히 인사드려 볼 일 없어 우린 pardon me 윗고기 마시기 전에 차린 정신 또 벼락에 미쳐버린 뒤 늦어지는 타이밍에 Ball like a launcher rim get the shot go free throw 나는 몸을 내면 그때 벌고 변한 건 없어 Don't like a full bro 좀 달라 보여 그거 벗겨진 색안경 놈탱이였던 놈 이제 벌어들어 one currency you